एक महिला हवाई जहाज से आम खाकर उसका बीज नीचे फेंक देती है, जो सूखी जमीन पर गिरता है और कुछ दिनों बाद वहीं से एक छोटा सा अंकुर फूटता है। धीरे धीरे वह पौधा बड़ा होकर पेड़ बन जाता है, लेकिन तेज धूप और गर्मी के कारण सूखने और जलने लगता है। तभी एक हाथी वहां से गुजरता है, पेड़ को देखता है और रोज थोड़ा थोड़ा पानी डालने लगता है। समय के साथ पेड़ फिर से हरा भरा हो जाता है और उस पर बहुत सारे फल लग जाते हैं। हाथी उसी पेड़ के नीचे अपना ठिकाना बना लेता है, पर एक दिन तेज तूफान आता है, पेड़ टूट कर बिखर जाता है और ये देखकर हाथी रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।